आज के इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे बेसिक्स ऑफ ऑल एयर सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स गेट स्टार्टेड। सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम को समझने से पहले हम ये जान लेते हैं कि हमें सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम की जरूरत क्यों है, जबकि हमारे पास स्प्लिट एसी, विंडो एसी और पैकेज्ड एसी का ऑप्शन है और इनका इंस्टॉलेशन भी इजी होता है। सो नाउ टेक अ लुक ऑन द एप्लीकेशन ऑफ दिस नॉन सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम ऑन अ लार्ज बिल्डिंग। एप्लीकेशन ऑफ विंडो एसी ऑन अ लार्ज बिल्डिंग, एप्लीकेशन ऑफ स्प्लिट एसी ऑन अ लार्ज बिल्डिंग। इन दोनों ही ऑप्शन में बिल्डिंग का एलिवेशन खराब होता है। एंड नाउ एप्लीकेशन ऑफ पैकेज्ड एसी सिस्टम ऑन अ लार्ज बिल्डिंग। पैकेज्ड एसी सिस्टम स्मॉल एरिया वाली बिल्डिंग के लिए सूटेबल होता है। लार्ज एरिया वाली बिल्डिंग में पैकेज्ड एसी के मल्टीपल यूनिट लगाने होते हैं, जिससे रूफटॉप एरिया वेस्ट हो जाता है। ये सारे सिस्टम स्मॉल एरिया वाली बिल्डिंग के लिए ठीक रहते हैं और लार्ज एरिया वाली बिल्डिंग के लिए ठीक रहता है सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम, जो कि एक बेस लोकेशन से मल्टीपल एरिया को सर्व करता है। जैसा कि आपको मैंने अपने पिछले ट्यूटोरियल में बताया था कि सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम के 2 टाइप्स होते हैं। पैकेज्ड एसी सिस्टम, जो कि स्मॉल एरिया वाली बिल्डिंग के लिए सूटेबल रहता है, और चिल्ड वाटर या हॉट वाटर सिस्टम, जो कि लार्ज एरिया वाली बिल्डिंग के लिए सूटेबल रहता है। चिल्ड वाटर सिस्टम अगेन डिवाइडेड इनटू 3 डिफरेंट सिस्टम। नंबर 1 ऑल एयर सिस्टम, नंबर 2 ऑल वाटर सिस्टम, नंबर 3 एयर वाटर सिस्टम। तो आज के ट्यूटोरियल में हम डिस्कस करेंगे ऑल एयर सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम। ऑल एयर सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम के 4 मेजर कंपोनेंट होते हैं। नंबर 4 डिलीवरी कंपोनेंट, दैट इज डिफ्यूजर, ग्रिल और रजिस्टर। नंबर 3 डिस्ट्रीब्यूशन कंपोनेंट, दैट इज डक्ट। नंबर 1 प्राइमरी सर्विस जनरेटर, दैट इज चिलर प्लांट। एंड बिकॉज इट इज अ ऑल एयर सिस्टम, इसमें एक सेकेंड कंपोनेंट ऐड होता है। नंबर 2 सेकेंडरी सर्विस जनरेटर, जिसको AHU या एयर हैंडलिंग यूनिट कहते हैं। अब ऑल एयर सिस्टम को समझने के लिए इन चारों कंपोनेंट को 1 by 1 अच्छे से समझते हैं। नंबर 4 डिलीवरी कंपोनेंट। डिलीवरी कंपोनेंट डिवाइस कंडीशनड स्पेस में ट्रीटेड एयर को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, जो कि डक्ट की ओपनिंग पर लगे होते हैं। ये डिवाइस ट्रीटेड एयर को स्पेस के अंदर ठीक से स्प्रेड होने में हेल्प करती है। एयर का स्पेस में डिस्ट्रीब्यूट होना डिलीवरी कंपोनेंट के आउटलेट की शेप पर डिपेंड करता है। There are many type of outlet available in the market. Some of them are grill, register, diffuser, spherical nozzle. Number 3 ducts और duct work. HVAC सिस्टम में ducts एयर कंड्यूट या एयर पैसेज की तरह वर्क करते हैं, जिनका काम होता है स्पेस में ट्रीटेड एयर को सप्लाई करना या यूज्ड एयर को रिमूव करना। जनरली डक्ट 3 तरह के होते हैं: सप्लाई एयर डक्ट, रिटर्न एयर डक्ट और एग्जॉस्ट एयर डक्ट। ट्रीटेड एयर किसी एक बेस लोकेशन पर जनरेट होती है और डक्ट के थ्रू डिफरेंट स्पेसेस में रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग भेज दी जाती है। नंबर 2 एयर हैंडलिंग यूनिट। एयर हैंडलिंग यूनिट को एयर हैंडलर के नाम से भी जानते हैं। एयर हैंडलिंग यूनिट का काम होता है ट्रीटेड और कंडीशनड एयर को स्पेस में डक्ट के थ्रू सप्लाई करना। AHU एक बड़े से बॉक्स के अंदर असेंबल्ड होता है, जिसके एक एंड से आउटडोर एयर आती है और दूसरे एंड से ट्रीटेड एंड कंडीशनड एयर बाहर निकलती है। इसके इनलेट और आउटलेट के बीच एयर को ट्रीट करने के लिए डिफरेंट सेक्शन एंड डिफरेंट कंपोनेंट होते हैं। तो AHU का फर्स्ट कंपोनेंट होता है इनलेट डैम्पर, जो कि AHU के इनलेट ओपनिंग पर लगा होता है, जिसका काम होता है AHU के अंदर आउटडोर एयर की वॉल्यूम को कंट्रोल करना। डैम्पर के अंदर ऑटोमेटिक फिन्स लगे होते हैं, जो कि डैम्पर की ओपनिंग को एडजस्ट करते हैं, जो कि डिसाइड करते हैं कि किस अमाउंट में आउटडोर एयर को AHU के अंदर इनटेक करना है। फिर AHU में एक सेकंड कंपोनेंट ऐड होता है, जिसे चिल्ड वाटर कॉइल कहते हैं। जैसे ही आउटडोर एयर चिल्ड वाटर कॉइल से कांटेक्ट में आती है तो कूल हो जाती है। चिल्ड वाटर कॉइल के अंदर चिल्ड वाटर फ्लो हो रहा होता है, जो कि चिलर प्लांट से चिल्ड होकर AHU की चिल्ड वाटर कॉइल में आ रहा होता है। इसके बाद AHU में थर्ड कंपोनेंट ऐड होता है, जिसे आउटलेट डैम्पर कहते हैं, जो कि ट्रीटेड एयर सप्लाई डक्ट के इनलेट पर लगा होता है, जिसका काम होता है ट्रीटेड एयर की क्वांटिटी को कंट्रोल करना कि किस अमाउंट में ट्रीटेड एयर सप्लाई करनी है।
AHU यूनिट के अंदर एयर फ्लो को मेंटेन करने के लिए एक हैवी ड्यूटी फैन लगा होता है जिसका काम होता है आउटडोर एयर को सक करना और ट्रीटेड एयर को सप्लाई डक्ट में भेज देना। और इस तरह से AHU का बेसिक फंक्शन पूरा हो जाता है। अब एयर में पॉल्यूटेंट कंट्रोल, माइक्रो ऑर्गेनिज्म कंट्रोल, ह्यूमिडिटी एंड मिस्ट कंट्रोल करने के लिए कुछ इंटरमीडिएट कंपोनेंट AHU में ऐड होते हैं, जिसमें पहला कंपोनेंट है फिल्टर स्क्रीन। फिल्टर स्क्रीन का काम होता है आउटडोर एयर से हैवी पार्टिकल को AHU में पहुंचने से रोकना, जैसे स्मोक पार्टिकल, डस्ट पार्टिकल। कुछ कॉमन फिल्टर के नाम हैं HEPA फिल्टर, पैनल फिल्टर, इलेक्ट्रोस्टैटिक फिल्टर, बैग फिल्टर। हम टाइप ऑफ फिल्टर, नंबर ऑफ फिल्टर आउटडोर एनवायरनमेंट कंडीशन के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। अब दूसरा कंपोनेंट है इलेक्ट्रिक रीहीट कॉइल। इसका फंक्शन हेयर ड्रायर की हीटिंग कॉइल की तरह होता है। सर्दियों के मौसम में जब स्पेस हीटिंग की रिक्वायरमेंट होती है तब AHU की चिल्ड वाटर कॉइल में चिलर प्लांट से आ रही चिल्ड वाटर सप्लाई को रोक दिया जाता है और AHU में आ रही फिल्टर्ड आउटडोर एयर को इलेक्ट्रिक रीहीट कॉइल से पास किया जाता है, जिससे आउटडोर एयर गर्म हो जाती है और इस हॉट एयर को सप्लाई डक्ट के थ्रू रिक्वायर्ड स्पेस में भेज दिया जाता है। तीसरा कंपोनेंट है ह्यूमिडिफायर या डिह्यूमिडिफायर। इनका काम ट्रीटेड एयर में एयर मॉइस्चर लेवल को कंट्रोल करना होता है। नेक्स्ट कंपोनेंट है रिटर्न एयर डक्ट। कंडीशनड स्पेस में सप्लाई एयर डक्ट के थ्रू ट्रीटेड एयर जाती है और कंडीशनड स्पेस से यूज्ड एयर रिटर्न डक्ट के थ्रू वापस AHU में आ जाती है, जिसको हम आउटडोर एयर के साथ रिमिक्स करते हैं। यूज्ड एयर में कार्बन डाइऑक्साइड की क्वांटिटी ज्यादा और ऑक्सीजन की क्वांटिटी कम होती है, तो आउटडोर एयर को मिक्स करने से ऑक्सीजन का लेवल बढ़ जाता है। लेकिन यूज्ड एयर का टेम्परेचर आउटडोर एयर से कम होता है और उसके अंदर हैवी डस्ट पार्टिकल और कंटामिनेशन भी कम होता है, जिसकी वजह से आउटडोर एयर प्री कूल्ड हो जाती है। अगर कंडीशनड स्पेस में कोई ऐसी एक्टिविटी हो रही है जिससे यूज्ड एयर में कंटामिनेशन ज्यादा हो जाता हो, जैसे कि कोई केमिस्ट्री लैब, तो यूज्ड एयर को एग्जॉस्ट डक्ट से आउटडोर एनवायरनमेंट में छोड़ देते हैं। नेक्स्ट कंपोनेंट है प्रीहीट कॉइल। प्रीहीट कॉइल एक ऑप्शनल कंपोनेंट है। अगर आउटडोर एयर में हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म लाइक बैक्टीरिया, वायरस, पैथोजेंस की क्वांटिटी ज्यादा है तो आउटडोर एयर को प्रिलिमिनरी फिल्ट्रेशन के बाद प्रीहीट कॉइल से पास किया जाता है, जिससे हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। और इस तरह से AHU में आउटडोर एयर फिल्टर, कूल, कंडीशन होकर डक्ट के थ्रू सप्लाई की जाती है। नाउ नेक्स्ट कंपोनेंट इन सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम इज चिलर प्लांट, जो कि AHU की चिल्ड वाटर कॉइल में चिल्ड वाटर सप्लाई करता है। चिलर प्लांट की वर्किंग रेफ्रिजरेशन साइकिल पर बेस्ड होती है। रेफ्रिजरेशन साइकिल का डिटेल ट्यूटोरियल लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। जैसा कि आपको मैंने पहले भी बताया था, रेफ्रिजरेशन साइकिल के अंदर 4 कंपोनेंट होते हैं: कंप्रेशर, कंडेंसर, एक्सपेंशन वाल्व एंड इवेपोरेटर। चिलर प्लांट में एक कंटेनर होता है जिसमें DX साइकिल की इवेपोरेटर कॉइल इंस्टॉल्ड होती है, जिसे इवेपोरेटिव टैंक कहते हैं। और जब इस कंटेनर में पानी भरता है तो वह इवेपोरेटर कॉइल की वजह से ठंडा हो जाता है और इस चिल्ड वाटर को AHU की चिल्ड वाटर कॉइल में पंप के थ्रू सप्लाई कर दिया जाता है, जहां ये चिल्ड वाटर AHU की एयर को ठंडा कर देता है, जिससे इस पानी का टेम्परेचर बढ़ जाता है और ये वापस चिलर प्लांट के इवेपोरेटिव टैंक में ठंडा होने के लिए आ जाता है। और इस तरह से ऑल एयर सिस्टम कंप्लीट हो जाता है। आपको याद होगा कि DX साइकिल में एक कंपोनेंट और होता है जिसे कंडेंसर कहते हैं, जिसमें पूरे DX सिस्टम की एक्स्ट्रा हीट आकर जमा हो जाती है और इस एक्स्ट्रा हीट को रिमूव करने के बेसिस पर चिलर प्लांट 2 तरीके के होते हैं। नंबर 1 एयर कूल्ड चिलर प्लांट एंड नंबर 2 वाटर कूल्ड चिलर प्लांट। एयर कूल्ड चिलर प्लांट जनरली ओपन स्पेस जैसे टेरेस पर प्लेस्ड होता है। एयर कूल्ड चिलर प्लांट की कंडेंसर कॉइल के साथ हैवी ड्यूटी फैन इंस्टॉल्ड होते हैं, जो कि एक्स्ट्रा हीट को आउटडोर एनवायरनमेंट में छोड़ते हैं और इस तरह से कंडेंसर ठंडा हो जाता है। नंबर 2 वाटर कूल्ड चिलर प्लांट। वाटर कूल्ड चिलर प्लांट की कंडेंसर कॉइल एक सिलेंडर के अंदर इंस्टॉल्ड होती है, जिसे कंडेंसर सिलेंडर कहते हैं, जिसके अंदर पानी भरा होता है और ये पानी कंडेंसर कॉइल से हीट एक्सचेंज करके गर्म हो जाता है। इस गर्म पानी को फर्दर कूल डाउन करने के लिए कूलिंग टावर में भेज दिया जाता है। कूलिंग टावर जनरली ओपन स्पेस में प्लेस्ड होते हैं, जहां चिलर प्लांट के कंडेंसर सिलेंडर से आया हुआ गर्म पानी ठंडा हो जाता है और यह ठंडा पानी वापस चिलर प्लांट के कंडेंसर सिलेंडर में आ जाता है।
और इस तरह से कंडेंसर ठंडा हो जाता है। ऑल एयर सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग के कंपोनेंट को हमने अच्छे से समझा। अब इनकी आपस में कनेक्टिविटी कैसे होती है वो अच्छे से समझते हैं। ऑल एयर सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम को ऑल एयर सिस्टम इसीलिए कहते हैं क्योंकि इसमें सारी स्पेस कूलिंग ट्रीटेड एयर के थ्रू होती है। ऑल एयर सिस्टम विद वाटर कूल्ड चिलर प्लांट। ऑल एयर सिस्टम विद वाटर कूल्ड चिलर प्लांट के अंदर 4 मेजर साइकिल रन कर रही होती हैं। वाटर कूल्ड चिलर प्लांट जनरली बेसमेंट में रखा होता है। इसमें 2 टैंक होते हैं, इवेपोरेटिव टैंक एंड कंडेंसर टैंक। इन दोनों टैंक के बीच में रेफ्रिजरेशन साइकिल यानी डीएक्स साइकिल वर्क कर रही होती है, जिसकी वजह से इवेपोरेटिव टैंक का पानी चिल्ड हो जाता है। इस चिल्ड वाटर को पंप की हेल्प से एएचयू की कूलिंग कॉइल में चिल्ड वाटर सप्लाई पाइप की हेल्प से भेज देते हैं, जहां से ये चिल्ड वाटर एयर को ठंडा करके चिल्ड वाटर रिटर्न पाइप के थ्रू चिलर प्लांट के इवेपोरेटिव टैंक में वापस आ जाता है और इस तरह से एएचयू एंड चिलर प्लांट के बीच में चिल्ड वाटर साइकिल पूरी हो जाती है। एएचयू जनरली हर फ्लोर के एएचयू रूम में रखा होता है। एएचयू आउटडोर एयर को फिल्टर, कूल, ह्यूमिडिटी लेवल को एडजस्ट करके सप्लाई डक्ट के थ्रू रिक्वायर्ड स्पेस में भेज देता है और स्पेस की यूज्ड एयर एंड वार्म एयर रिटर्न एयर डक्ट के थ्रू एएचयू की मिक्सिंग सेक्शन में आ जाती है, जहां आउटडोर एयर के साथ रिटर्न एयर को मिक्स करके प्री कूल्ड किया जाता है, जिससे सिस्टम पर कूलिंग लोड कम हो जाता है और एनर्जी सेविंग होती है। इस तरह से एएचयू एंड कंडीशनड स्पेस के बीच में एयर साइकिल कंप्लीट हो जाती है। पूरे सिस्टम एंड स्पेस की हीट चिलर प्लांट के कंडेंसर टैंक में आकर जमा हो जाती है। वाटर कूल्ड चिलर प्लांट के कंडेंसर को ठंडा करने के लिए कंडेंसर टैंक में पानी भरा होता है और इस वाटर को पंप की हेल्प से कूलिंग टावर में ठंडा होने के लिए कंडेंसर वाटर सप्लाई पाइप के थ्रू भेज देते हैं। कूलिंग टावर जनरली ओपन स्पेस लाइक टेरेस पर प्लेस्ड होता है। वहां कूलिंग टावर की हेल्प से पानी ठंडा हो जाता है और कंडेंसर वाटर रिटर्न पाइप के थ्रू वापस चिलर प्लांट के कंडेंसर टैंक में आ जाता है और इस तरह से कंडेंसर ठंडा हो जाता है। तो इस तरह से कूलिंग टावर और चिलर प्लांट के बीच में कंडेंसर वाटर साइकिल कंप्लीट हो जाती है। तो इस तरह से ऑल एयर सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम विद वाटर कूल्ड चिलर प्लांट पूरा हो जाता है। नाउ ऑल एयर सिस्टम विद एयर कूल्ड चिलर प्लांट। ऑल एयर सिस्टम विद एयर कूल्ड चिलर प्लांट के अंदर बेसिकली 3 मेजर साइकिल रन कर रही होती है। एयर कूल्ड चिलर प्लांट जनरली ओपन स्पेस लाइक टेरेस पर रखा होता है। एयर कूल्ड चिलर प्लांट की वर्किंग भी डीएक्स साइकिल पर बेस्ड होती है। एयर कूल्ड चिलर प्लांट की इवेपोरेटिव टैंक में वाटर चिल्ड होकर पंप के थ्रू एएचयू की कूलिंग कॉइल में आ जाता है और रिटर्न पाइप के थ्रू वापस इवेपोरेटिव टैंक में आ जाता है। इस तरह से इवेपोरेटिव टैंक एंड एएचयू के बीच में चिल्ड वाटर साइकिल कंप्लीट हो जाती है। एयर कूल्ड चिलर प्लांट की कंडेंसर कॉइल में पूरे सिस्टम की हीट आकर जमा हो जाती है। एयर कूल्ड चिलर प्लांट की कंडेंसर कॉइल के साथ नंबर ऑफ हेवी ड्यूटी फैन इंस्टॉल्ड होते हैं जो कि कंडेंसर कॉइल को ठंडा करते हैं। इसीलिए एयर कूल्ड चिलर प्लांट में कूलिंग टावर की रिक्वायरमेंट नहीं होती। एयर साइकिल जो कि कंडीशनड स्पेस एंड एएचयू के बीच में चल रही होती है, उसमें कोई चेंज नहीं होता, वो एज इट इज चलती रहती है। तो इस तरह से ऑल एयर सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग सिस्टम विद एयर कूल्ड चिलर प्लांट पूरा हो जाता है। अगर आपकी कोई क्वेरी है या कोई सजेशन देना चाहते हैं या आप चाहते हैं हम किसी और टॉपिक पर वीडियो बनाएं, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं।